सभी को मेरा प्रातःकालीन नमस्कार। मैं विनाश सिंह आज आपके लिए एक और षटकर्म क्रिया लेके आया हूँ, यानी क्लिनजिंग मेथड। अब तक हम 4 क्लिनजिंग मेथड कर चुके हैं। आज हम एक और करेंगे। इसको बोलते हैं दंड धोती। दंड धोती होती कैसे है? इसमें एक रबर का पाइप हम यूज़ करते हैं। ये लगभग 1.5 फीट लंबा है। इसको क्या करते हैं, इसे हम अपने आहार नाल के थ्रू या गले के थ्रू अपने स्टमक तक पहुंचाते हैं। और इसका काम क्या है, हमारे पेट के अंदर जितनी भी गैस एसिडिटी होती है, कफ बना होता है, उसके लिए बहुत अच्छा है। डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा है और हमारे लंग्स के लिए बहुत अच्छा है। तो इसे हम करेंगे। इसके अलावा किन्हें करना है, किन्हें नहीं करना है। जिन लोगों को हाई बीपी है, हार्ट की प्रॉब्लम है, वो नहीं करेंगे। बाकी सभी लोग कर सकते हैं। और इसके अलावा से आपको तैयार कैसे करना है, ये आपको मार्केट से मिल जाएगा। नहीं मिलेगा तो आपको अमेज़न पे मिल जाएगा, वहाँ से ले लीजिएगा। इसे करना कैसे, जो बिगनर्स हैं उन्हें करना कैसे, सबसे शुरू में क्या करेंगे, आप इसे लगभग 5 से 10 मिनट गर्म पानी में नमक डाल के इसे उबालना है। उससे क्या होगा, ये रबर का पाइप सॉफ्ट हो जाएगा। अभी थोड़ा हार्ड होता है, थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा। और उसके बाद क्या करना है, इसके ऊपर आपको, जो बिगनर्स हैं इसके ऊपर आपको घी लगा लेना है, स्पेशली स्टार्टिंग में ऊपर वाली साइड में। क्योंकि पहले 2 या 3 दिन आप केवल ज़्यादा आई थिंक 1 फीट तक डाल लेंगे तो अच्छी बात है। तो पहले आपके यहाँ से उतरेगा नीचे धीरे धीरे। तो इस तरह करना है आपको। और इससे पहले आपको क्या करना है, जब आप इस दंड धोती को करेंगे उससे पहले आपको पानी पीना है अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग। आप 2 गिलास पी लीजिए, 3 गिलास पी लीजिए, 4 गिलास पी लीजिए। उसका क्या होगा, जब इस पाइप को आप अंदर डालेंगे तो इस पाइप के दूसरी साइड से पानी आपके मुंह से बाहर आने लगेगा। उसके साथ क्या होगा, उसके साथ जितना भी आपके अंदर कफ जमा हुआ है, जितना भी आपके अंदर पित्त है, वो सब इसके थ्रू बाहर निकल जाएगा। तो चलिए, इसके अलावा और तो कुछ नहीं बताना मुझे इसमें। हम शुरू करते हैं। पाइप ले लिया हमने। इस पाइप के 2 सिरे होते हैं। एक सिरा सिंपल होता है, देख लीजिए आप। एक सिरा केवल नॉर्मल होता है। दूसरी एक साइड में 2 होल होते हैं, एक सामने और एक साइड में। तो जिस तरफ से 2 होल होते हैं उस तरफ से हम इसको गले में डालेंगे। अब डालने का तरीका क्या है, सबसे पहले आप इस साइड को पकड़ेंगे, इधर डबल होल है, उधर से पकड़ना है हमें। और धीरे धीरे अपने गले को थोड़ा सा ऊपर करना है और इसको अंदर डाल लेंगे। अंदर डालने के बाद क्या होगा, धीरे धीरे जब आप अंदर डालने लेंगे इसमें से पानी दूसरी साइड से बाहर आएगा। जब पानी आना बंद होने लगे उसके बाद आप क्या करेंगे, थोड़ा पाइप को अंदर बाहर करेंगे। उससे क्या होगा, जो पानी और बचा होगा वो भी बाहर निकल जाएगा। या हो सकता है कि आपका हरे रंग का कफ निकले इसमें, पित्त निकले इसमें, तो वो अच्छा होगा। तो चलिए मैं बताता हूँ। पानी में पी चुका हूँ 4 गिलास। तो आप पानी जितना पी सकते हैं पीजिए। स्टार्टिंग में आपको बिना पानी पिए करना है। जब आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो पानी नहीं पीना है, क्योंकि स्टार्टिंग में आप केवल इसे अपने गले तक ले जा पाएंगे। जब आपको 3-4 दिन हो जाएंगे, जब आपका पाइप अंदर तक जाने लगे, उसके बाद आप पानी पीजिएगा और फिर अगला प्रोसेस कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। अब इसे क्या करना है, करने से पहले हमें इसका दूसरा छोर जो है उसे उंगली से बंद कर लेना, जिससे कि वैक्यूम क्रिएट हो जाए। अब मैं इसको बंद करके धीरे धीरे अंदर डालना शुरू करता हूँ। और जैसे ही ये पाइप हमारे गले में चला जाएगा तो आप इसको छोड़ देंगे वैक्यूम को। चलिए शुरू करते हैं।
बाद आपका दिन शुभ हो।